हर टीबी पेशेंट को खांसी होती है, नॉट इन चिल्ड्रन। बच्चों में टीबी साइलेंटली भी हो सकता है। बच्चा वीक लग रहा है, वेट बढ़ ही नहीं रहा, रोज फीवर शाम को आता है और चला जाता है, कहीं ये टीबी तो नहीं? टीबी सिर्फ लंग्स में नहीं होता, बच्चों में ब्रेन, ग्लैंड्स, बोन्स, स्टमक तक जा सकता है। सब सिम्टम्स ऑब्वियस नहीं होते और गुड न्यूज़ ये है, अर्ली डायग्नोसिस से टीबी का ट्रीटमेंट 100% पॉसिबल है। डॉक्टर बच्चे का एक्सरे, बलगम टेस्ट रेकमेंड कर सकते हैं और अगर कंफर्म होता है तो 6 महीने का मेडिसिन कोर्स होता है जो टाइम पे और रेगुलर लेना ज़रूरी है।